और वहीं कोल्ड ड्रिंक मामले के बाद से नरसिंहपुर जिले में प्रशासन अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। तेंदुखेड़ा एसडीएम पूजा सोनी फ्रूट विभाग के अधिकारियों के साथ शहर की मिठाई दुकानों का निरीक्षण करने निकली। वहां जिन दुकानों पर एक्सपायरी सामान मिला उन्हें जब्त कर लिया गया। साथ ही दुकानदारों से एक्सपायरी सामान मिलने पर कार्रवाई की बात भी कही गई। तो देखिए, आने वाले त्योहारों के चलते और एक तरफ जहां कोल्ड ड्रिंक कप सिरप से कई बच्चों की मौत की बात सामने आई, अब इस बात को लेकर जो है जगह जगह पर प्रशासन की तरफ से सख्ती बरती जा रही है। और त्योहारी सीजन से पहले एक बार एसडीएम के द्वारा बाजारों में छापेमारी की गई। नरसिंहपुर जिले में प्रशासन ने बड़ा एक्शन लिया। मिठाई की दुकानों में खासकर पहुंचकर चेक किया गया कि कहीं एक्सपायरी डेट का सामान तो नहीं है, और जहां पर यह सामान मिला उनकी जब्ती भी की गई और खासतौर पर चेतावनी भी दुकानदारों को दी गई।